Assalamu alaikum to all. Here I come with a new training about discounted products on this catalog. The first product I will discuss about is 20% off, and this is the newly launched product that is Botanical shampoo. I have tried it. मैंने इसको सिर्फ शैम्पू को अभी ट्राई किया है, मैंने अभी इसके कंडीशनर को नहीं ट्राई किया था क्योंकि मैंने सोचा कि अगर मुझे शैम्पू सूट करेगा तो मैं इसका कंडीशनर भी बाय कर दूंगी, अदरवाइज मैं इसको यूज़ नहीं करूंगी अगर मेरे हेयर टाइप पे ये सूट नहीं किया तो मैंने इसके रिव्यू के लिए प्रॉपर अपने हेयर पे 2 to 3 टाइम्स इसको अप्लाई करके देखा है प्रॉपर, ताकि मुझे क्लियर रिजल्ट्स मिलें। और इसके अलावा मैंने इसके ऊपर टोटल रिसर्च की है, गूगल पे सर्च आउट किया इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, ताकि आप अपने क्लाइंट्स को इसकी पूरी नॉलेज दे सकें। अगर आपका क्लाइंट पूछे कि इसमें क्या डिफरेंस है बाकी शैम्पूज से, तो आपको इसका डिफरेंस क्लियर पता हो, इसके लिए मैंने इसके ऊपर टोटल रिसर्च कर ली है। आपको इसकी नॉलेज के लिए ज़्यादा वरीड होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले इसकी जो ख़ास बात है इसके ऊपर बात कर लेते हैं। इसमें इन्होंने मेंशन किया है कि ये विदाउट पैराबेन्स एंड सिलिकॉन्स हैं। पैराबेन एंड सिलिकॉन्स आर्टिफिशियल केमिकल्स होते हैं दैट आर यूज्ड इन नॉर्मली कॉस्मेटिक्स एंड शैम्पूज फॉर प्रिजर्वेटिंग मटीरियल, प्रिजर्व करने के लिए यूज़ किया जाता है। समटाइम्स ये ठीक भी होते हैं, स्किन के लिए ज़्यादा हार्मफुल नहीं होते, लेकिन समटाइम्स जो है इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी शो होते हैं। तो व्हेन वी टॉक अबाउट ऑर्गेनिक एंड नेचुरल इंग्रेडिएंट प्रोडक्ट, तो फिर हमारी नेचुरल इंग्रेडिएंट प्रोडक्ट्स में और ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट प्रोडक्ट्स में केमिकल यूज़ नहीं होते। दैट्स वाई दिस प्रोडक्ट इज़ पास्ड एंड रजिस्टर्ड फ्रॉम वेगन सोसाइटी, और ये सोसाइटी यही क्लेम करती है कि आप आर्टिफिशियल मटीरियल यूज़ नहीं करते हैं, आर्टिफिशियल केमिकल्स यूज़ नहीं करते हैं, ऑर्गेनिक एक्सट्रैक्ट्स यूज़ करते हैं। सो इसीलिए इन शैम्पूज में से, इस शैम्पू में से सिलिकॉन और पैराबेन्स को अवॉइड किया गया है टू पास दिस शैम्पू फ्रॉम द वेगन सोसाइटी। इसके अंदर ये 8 नेचुरल जो हैं एक्सट्रैक्ट्स यूज हुए हैं मिनरल्स के, जिसमें ये सारे मिनरल्स के नाम लिखे हुए हैं। मुझे इनमें से सिर्फ कुछ के ही पता हैं, पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम, जिंक एंड कॉपर, कैल्शियम, कुछ के मुझे एग्जैक्टली नाम पता है, बाकी सबके मुझे नहीं पता, आई फॉरगॉट इट। अच्छा जी, ये इसके अंदर यूज़ हुए हैं नेचुरल एसेंशियल मिनरल्स है, ठीक है। इसके साथ साथ एक ख़ास बात है जो कि यहाँ पे लिखा गया है हनीसकल। हनीसकल क्या होता है आप लोगों को शायद इसका आइडिया ना हो, क्योंकि मुझे भी पहले इसका आइडिया नहीं था। तो हनीसकल बेसिकली स्पेशल फ्लावर्स होते हैं, इस शेप के फ्लावर्स होते हैं, ये फ्रेग्रेंस वाले बड़े ज़बरदस्त फ्लावर्स होते हैं। और इनकी खसूसियत ये है कि हनीसकल के ऑयल्स को यूज़ किया जाता है टू लॉक मॉइस्चराइज। आपके अगर बाल बहुत ड्राई हैं तो आपको ये एक्स्ट्रा मॉइस्चर प्रोवाइड करता है। हनीसकल ये जो प्लांट है, इसके जो ऑयल्स हैं ये मॉइस्चर को लॉक करने के लिए यूज़ होते हैं, एंटी बैक्टीरियल होते हैं, और आपकी जो लॉस्ट हुई होती है हेयर की समझ लें रिपेयर के लिए यूज़ होते हैं। ये लॉस्ट हेयर की जो आपकी स्ट्रेंथ लॉस हुई होती है, स्ट्रेंथ लॉस के लिए ये यूज़ होते हैं, उसको रीगेन करने के लिए, ठीक है। तो ये रिपेयरिंग शैम्पू है। फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज़ टोटली आ ट्रीटमेंट, और मैंने इसके लिए अपने हेयर के ऊपर फर्स्ट टाइम इसको अप्लाई किया था, तो आई विल टेल यू द ऑनेस्ट रिव्यूज। फर्स्ट टाइम इसको अप्लाई किया था तो मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आया था। क्यों? क्योंकि मेरे हेयर ऑयली टाइप हैं और मैंने सिर्फ एक दफ़ा इसको यूज़ किया और आई फेल्ट कि मेरे हेयर थोड़े से मुझे स्टिकी लग रहे थे, फ्रेश नहीं लगे मुझे बिल्कुल भी एक दफ़ा यूज़ करने के बाद। देन आई डिसाइडेड कि नहीं, मैंने नहीं यूज़ करना, ना मैं इस पर रिव्यू करूँगी। फिर मुझे सीनियर्स ने बोला कि आप 2 से 3 दफ़ा एटलीस्ट इसको अप्लाई करो और फिर हमें रिजल्ट्स बताओ इसके बारे में। देन आई अप्लाइड इट टुडे, और मैंने इसको आज इस तरह से यूज़ किया है क्योंकि मेरे हेयर ऑयली टाइप के हैं, तो मुझे 2 टाइम्स शैम्पू करना पड़ता है, तब मेरे बाल ज़्यादा अच्छे फ्रेश होते हैं। अगर आपके बाल नॉर्मल हैं या आपके बाल ड्राई हैं तो आपको ये शैम्पू 2 टाइम्स नहीं अप्लाई करना पड़ेगा। मुझे 2 टाइम्स करना पड़ा क्योंकि मेरे ऑयली और कलर्ड हेयर के लिए मुझे नहीं पता था कि इसका कैसा रिव्यू होना चाहिए, लेकिन अगर आप अपने वर्जिन हेयर पे इसको अप्लाई करेंगे तो कमाल रिजल्ट आएगा। मैंने तो रिपेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको लिया है, तो दिस इज़ द बेस्ट रिपेयरिंग शैम्पू। आई विल डेफिनेटली बाय नाउ इट्स कंडीशनर
कंडीशनर 2, ताकि मैं इसके पूरे सेट से अच्छे तरीके से अपने हेयर को रिपेयर कर सकूं। जबरदस्त ऑफ प्राइस पे आया हुआ है ये सेट, जरूर ट्राई करें, इसके बारे में जरूर गाइड करें क्लाइंट को। इसका साइज बड़ा जबरदस्त है, 250 ml का ये शैम्पू है और बहुत 1 महीने से तो ज्यादा चल ही जाएगा इजीली। ऑयली हेयर वाले 2 टाइम्स यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। ड्राई और नॉर्मल हेयर वाले 1 टाइम में भी इससे यूज कर सकते हैं। प्लस ये स्मूथनेस के लिए भी और मॉइस्चर को लॉक करने के लिए, सबसे जरूरी बात, मॉइस्चर को लॉक करने के लिए दी बेस्ट शैम्पू है। Here we go with the next product on this catalog, which is at discount. Its original price is 850 रुपीज। ये इसकी ओरिजिनल प्राइस 850 रुपीज है, लेकिन ये 680 रुपीज पे इस वक्त ऑफ पे आई है, क्योंकि न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है और न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट पे हमारी कंपनी की तरफ से ऑफ आता है ताकि हम उसको इजीली ट्राई कर सकें और अपने क्लाइंट्स को भी ट्राई करवा सकें। कुछ चीज़ों पे हम इसका थोड़ा सा गौर कर लेते हैं जी। ये नेचुरल है, 95% नेचुरल ओरिजिन इंग्रेडिएंट्स हैं, यानी कि फ्लावर्स और जितने भी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं उनके ये नेचुरल ओरिजिनल जो एक्सट्रैक्ट्स हैं वो यूज किए गए हैं। वेगन सोसाइटी से रजिस्टर्ड है, मतलब ये 100% वेजिटेरियन है। इसमें कोई भी ऐसे केमिकल्स नहीं यूज हुए जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं, लाइक एनिमल फैट वगैरह इसमें कोई भी यूज नहीं हुआ है। ठीक है जी। बायोग्रेडेबल फॉर्मूला है और इसके अलावा रिसाइकल मटेरियल उसका उन्होंने बताया हुआ है। अब इस क्रीम की ये जो खासियत है हम इस पे बात करते हैं। यू विल नोट इट कि यहाँ पे कहीं पे भी हैंड क्रीम नहीं लिखा हुआ है। ठीक है, मैंने जब इसको पढ़ा था तो आई वॉज वेरी सरप्राइज कि ये रिपेयरिंग हैंड सेल्व क्या होता है। ठीक है, अब आपने इसको गौर से देखना है और आपको खुद को पता होना चाहिए ताकि आप क्लाइंट को अच्छे से एजुकेट कर सकें। रिपेयरिंग हैंड साल्व विद हनीसकल, और मैंने इसको सर्च आउट किया इंटरनेट पे, नीचे लिखा हुआ 95% और नेचुरल ओरिजिन इंग्रेडिएंट्स यूज हुए हैं इसमें। ठीक है, तो मैंने इसको इंटरनेट पे सर्च किया अपनी नॉलेज के लिए कि मुझसे कोई पूछे जी साल्व क्या होता है तो मुझे पता होना चाहिए। एंड जब मैंने सर्च किया तो आई गॉट टू नो दैट साल्व एक थिक इम्यूलेटेड लेयर होती है जो कि हमारी स्किन के ऊपर जब अप्लाई करते हैं तो हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करती है। प्लस इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं साल्व में, जैसे कि हनीसकल है, ये एक एंटीबैक्टीरियल भी है इंग्रेडिएंट और ये हैंड को प्रोटेक्ट भी करता है। और आपकी हैंड पे जब जैसे आप वेजिटेबल्स वगैरह कट करते हैं और आपके हैंड पे कट्स आ जाते हैं छोटे छोटे से, अक्सर थंब पे आए होते हैं लेडीज के, ये उसको भी रिपेयर करता है, ये उसको भी स्मूथ करता है और आपको पेन रिलीफ करता है। ठीक है, तो ये क्रीम जो है वो इसकी फ्रेग्रेंस बड़ी कमाल की है। वेजिटेरियन खैर आपको कैसे बताऊं, फूलों जैसी इसकी फ्रेग्रेंस है, बड़ी अच्छी है। जैसे आपने कभी ट्राई किया न्याज़बो का फ्लावर, उसकी बड़ी अच्छी सी इसके साथ मिक्सचर है डिफरेंट फ्लावर्स और प्लांट्स का, तो ज़बरदस्त सी नेचुरल सी फ्रेग्रेंस आती है। ऐसे लगता है कि आप किसी ग्रीन से फॉरेस्ट से गुजर रहे हो, इस तरह की फ्रेग्रेंस आई है मुझे इसकी। आप लोगों ने खैर कैटलॉग पे भी ट्राई की होगी, बिल्कुल सेम इस बॉडी क्लेंजर जैसी ही इसकी भी फ्रेग्रेंस है और इसके शैम्पू की भी सेम फ्रेग्रेंस है, पूरे सेट की सेम फ्रेग्रेंस है, जैसे मिल्क एंड हनी की सेम है। अच्छा जी, हनीसकल जो होता है वो क्या करता है जी, हमारी स्किन को बैक्टीरिया से भी प्रोटेक्ट करता है। और इसकी जो लेयर है मैं आपको दिखाती हूँ। जब इसको मैंने हैंड पे अप्लाई किया तो मुझे ऐसे लगा कि मेरी हैंड के ऊपर एक लेयर अप्लाई हो गई है और वो लेयर जो है वो आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करती है। मैं आपको इसको हैंड पे अप्लाई करके भी दिखा देती हूँ। ये मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये मैंने ली थोड़ी सी अकॉर्डिंग टू माय नीड, क्योंकि ये थिक लेयर है तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ नहीं होगी। अब जब मैं अपने हैंड को टच करी फौरन अब्जॉर्ब हो जाएगी, बिल्कुल ग्रीसी नहीं है, बिल्कुल भी ग्रीसी नहीं है। लेकिन अब मैं अपने हैंड को टच कर रही हूँ ना तो मुझे लग रहा है कि मेरे हैंड के ऊपर एक लेयर है, कोई लेयर है जो मेरे हैंड के ऊपर आ गई है। और ये लेयर जो है ना ये आपके हैंड को प्रोटेक्ट भी करती है और रिपेयर भी करती है और ये एंटी बैक्टीरियल भी है, यानी आपके हैंड पे कुछ बैक्टीरियाज वगैरह तो उसको भी किल करती है। तो ये है इसके रिजल्ट्स, बहुत प्यारी स्मूथनेस आ जाती है, प्लस आपको फील होने लग जाता है कि मेरे हाथ पे अब कुछ चीज़ है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। सो मस्ट ट्राई इट। और मुझे तो ये वाली रेंज ही बहुत ज़बरदस्त लगी है, बहुत कमाल की रेंज है और प्राइसेस भी बहुत लो आए हैं। सो मस्ट ट्राई इट फॉर योर सेल्फ एंड फॉर योर क्लाइंट टू।